ये है दुनिया का सबसे बड़ा लोडर ट्रक। और ये ट्रक कितना बड़ा है इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसके ड्राइवर को इसके कैबिन तक पहुंचने के लिए सीढ़ी का सहारा लेना पड़ता है। और इस ट्रक में लगे हुए टायर्स नॉर्मल ट्रक में लगे हुए टायर के मुकाबले में करीब 5 गुना बड़े होते हैं। इस ट्रक का इस्तेमाल बड़ी बड़ी खदानों में मलबा या ईंटें पत्थर ढोने के लिए किया जाता है। और आपको जान के हैरानी होगी कि इस ट्रक में लगे हुए टायर्स की कीमत भी 35 लाख से 50 लाख रुपए तक होती है। और इस ट्रक की टॉप स्पीड 64 किलोमीटर पर आवर तक होती है। और इस ट्रक का नाम है बेलास 75710।